Hello everyone. The topic which we are going to discuss is family law with regards to private international law. So let's go in detail with regards to family law when it comes to any family disputes in the space of different countries where we are to apply private international law. So institution of marriage gives rise to obligations, conjugal relations, and certain rights between the spouses, and this is the reason why law seeks the discharge of those marital obligations. So, जब आप शादी करते हैं तो obviously शादी के बाद husband और wife के certain obligations होते हैं, certain rights होते हैं, उनको enforce करने के लिए ऐसा हो सकता है कि husband और wife अलग अलग country को belong करते हो, और इसीलिए because they are belonging to different countries, कौन सा law apply करे इसमें कई बार dispute हो सकती है. In India, conjugal rights is believed to be inherent in the very institution of marriage and not a mere creation of statute. So, conjugal rights मतलब it's the right of husband and wife to stay together in a single residence and to have sexual relation and to bear child. Children बच्चे पैदा करने का उनका अधिकार होता है. तो ये हम inherent right है marriage के साथ. ये कोई ऐसा statutory right नहीं है. This is basically included in the institution of marriage. But in cases where foreign element that is private international law is involved, therefore the purpose of resolution of conflict of laws, the court resort to the principles of comity or courtesy, and in some cases the courts also use the principle of reciprocity. So, हम देखते हैं what are these principle, reciprocity or comity का क्या है. Till date there is no specific and cogent legislation in India with regards to NRI marriages. तो NRI marriages को लेके अभी तक इंडिया के पास ऐसा अलग से कोई कायदा नहीं है. हमारे पास जो हिंदू मैरिज एक्ट, मुस्लिम मैरिज एक्ट, स्पेशल मैरिज एक्ट, डिवोर्स एक्ट, ये सारे जो है वही नॉर्मल लॉज, जो पर्सनल लॉज हैं वो लोगों की मैरिज और डिवोर्स को टैकल करते हैं. अलग से ऐसा एनआरआई के लिए कोई कायदा नहीं है विद रिगार्ड्स टू मैरिज. एंड देर इज एन अर्जेंट नीड ऑफ लेजिस्लेटिव इंटरवेंशन इन दिस मैटर एज डिलीवरिंग जस्टिस टू ऑल बाय वे ऑफ लेजिस्लेशन इज फार मोर सेटिस्फैक्ट्री वे ऑफ डिस्पेंसिंग जस्टिस देन डिलीवरिंग जस्टिस ऑन अ केस बाय केस बेसिस. तो जरूरत है कि कोई लॉ बनाया जाए जहाँ पे प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ या एनआरआईज इन्वॉल्व हो, बाहर देश के लोग इन्वॉल्व हो जो बाहर रहते हो, तो वहाँ पे कौन से वो डिस्प्यूट को कहाँ सॉर्ट आउट किया जाएगा कि उस कंट्री में या इंडिया में इसके लिए प्रॉपर लॉ होना जरूरी है. मैरिज डिवोर्स की बात करें तो बेसिक बिलीफ रिलेटिंग टू मैरिज इज दैट इट इज अ सैंक्टिफाइड यूनियन विच जॉइंस टू इंडिविजुअल फॉर लाइफ. डिवोर्स इज अ सीरियस इशू which devastates the interest of the parties involved, and therefore the courts should make every attempt to save the marriage and should insist on the performance of marital obligations. To the aap zyadatar dekhenge zyadatar countries mein shaadi ko bachane ki koshish ki jati hai, but there are some countries, USA hai, Canada hai, wahan pe divorce ko itna se divorce log 3-4 divorce dete hain, to country to country vary karta hai. Marital obligations are safeguarded and protected because they are considered to be the foundation of a family. In every family system, divorce is discouraged to a large extent and is permitted only in grave circumstances and that too in a manner specified by law. तो देखा जाए तो marriage को ज़्यादा इंडिया में अगर देखो तो शादी करना तो it's kind of an obligation देखा जाए तो एक ritual है, और divorce को सारी families इंडिया जैसे देश में तो discourage करते हैं. The Supreme Court in Bipin Chandra Jai Singh Bhai Shah versus Prabhavati observed that withdrawal from a state of things that is home इज डिजर्शन. अगर आप घर छोड़ के चले जाओगे, एक हस्बैंड अगर बीवी को छोड़ के चला जाता है तो उसको डिजर्शन कहते हैं. दैट कैन नॉट एंड दैट इज वन ऑफ द ग्राउंड्स फॉर डिवोर्स अंडर सेक्शन 31B ऑफ द हिंदू मैरिज एक्ट. टू कंडीशंस नीडेड टू बी फुलफिल्ड. फर्स्टली देयर हैज टू बी एन इंटेंशन टू ब्रिंग द कोहैबिटेशन टू एन एंड परमानेंटली, एंड सेकेंडली देयर मस्ट बी फैक्टम ऑफ सेपरेशन. कि पहले तो आपको एक साथ नहीं रहना है और आपको जुडिशियली सेपरेट हो जाना है, एक साथ भी नहीं रहना है और अलग अलग रहना है. ये फाइनल हो गया तो ऑब्वियसली desertion is one of the grounds for divorce under the Hindu Marriage Act 1955. Also with regard to the deserted spouse, also another two essential conditions is that is absence of consent and absence of conduct giving reasonable cause to the other spouse to form intention to desert a matrimonial home has to be proved by the complainant ki wo kyun chhod ke chale gaye, what is the reason why that person doesn't want to stay. Reasonable cause hona chahiye कि आप साथ में भी क्यों रहना चाहते हो, या उस पर्सन ने आपको डेजर्ट क्यों किया, वो छोड़ के क्यों चला गया. कोई भी हो सकता है, हस्बैंड भी हो सकती है और वाइफ भी हो सकती है. वाइफ कैन ऑल्सो डेजर्ट द हस्बैंड एज वेल एज द हस्बैंड कैन लीव द वाइफ. जस्टिस चंद्रचूड इन एनजी
Dastane versus S. Dastane said that the court has to take into consideration the particular couple that has approached the court and not the ideal couple, because ideal couple will probably not approach the court for the resolution of differences between them. So, dekhiye, jab bhi koi couple aati hai divorce ke liye, to wo case to case matter, case to case aapko manage karna hoga. वहाँ पे आप आइडियली ऐसा नहीं दिख सकते कि भाई हस्बैंड वाइफ की तरह प्यार से रहते, क्योंकि जो आइडियल कपल है वो कभी डिवोर्स के लिए आएगा नहीं कोर्ट में. तो जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा है कि देखिए, आपको कपल टू कपल या केस टू केस चीज़ों को पढ़ के देख के आपको डिसीजन देने होंगे. लॉर्ड मैकडर्मट इन पर्स्टन जोन्स वर्सेज पर्स्टन जोन्स ऑब्जर्व दैट वाइल डीलिंग विद केसेज इन्वॉल्विंग द इशूज ऑफ डिवोर्स देयर शुड बी स्ट्रिक्ट इंक्वायरी कंडक्टेड एंड द मैरिज बॉन्ड शुड नॉट बी लेफ्ट असाइड lightly as it involves the status of parties. तो देखिए, बहुत strictly divorce के issues को बहुत strictly लेना चाहिए, आपने casually नहीं लेना चाहिए. और क्यों ये लोग divorce होना चाहते हैं उसके पीछे का अगर एक logical reason है तो ही आप दीजिए, वरना divorce मत दीजिए. This observation is still relevant in Indian context and therefore every possible effort should be made in order to save the marriage and bring about reconciliation between the parties. तो इंडिया में पहले तो शादी बचाने की कोशिश की जाती है, लेकिन अगर वो दोनों साथ में रहना ही नहीं चाहते हैं, इट्स इरिवोकेबल कंडीशन कि वो हस्बैंड वाइफ साथ में रहना ही नहीं चाहते, दे कैन नॉट स्टे टुगेदर और दे विल किल ईच अदर, तो फिर डिवोर्स ही सोल्यूशन है. सो लेट्स डिस्कस अबाउट एनआरआईज के बारे में देखते हैं. सो इन इंडिया ओवर द इयर्स द इशू ऑफ एनआरआई मैरिजेस हैव गेन्ड सब्सटेंशियल इंपॉर्टेंस बाय वर्च्यू ऑफ इट अज्यूमिंग अलार्मिंग डायमेंशन ड्यू टू द फ्रॉडुलेंट ट्रैपिंग ऑफ इंडियन वुमन By the people of Indian origin and NRIs. तो PIOs और NRIs ने बहुत सारे इंडियन औरतों को शादी किया, बहुत सारा डाउरी लिया और वापस अपने देश चले गए, ये कह के कि मैं आपको बुलवा लूंगा, आप यू नो आप फ्लाइट में करवा दूंगा बाद में, वो भाग जाते हैं दूसरे देशों में. ऐसे बहुत सारे लड़के को उन्होंने ढक किया है, बहुत सारे लड़के को बर्बाद कर दिया है कि मैं NRI हूँ, मैं बाहर देश में सेटल्ड हूँ, अमेरिका में, कैनेडा में, जर्मनी में, ऑस्ट्रेलिया में. और लोग ज़्यादा पूछताछ करते हैं नहीं, या बॉस वो टैग को देख के शादी करवा देते हैं और उसके बाद वो लड़का भाग जाता है पैसा लेके. सिंस देयर इज नॉट एनी स्पेसिफिक एंड कोजेंट लेजिस्लेशन विद रिगार्ड टू एनआरआई मैरिजेस इन इंडिया, उसकी जरूरत है कि एनआरआई मैरिजेस को रेगुलेट करने के लिए लॉस चाहिए. मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स आर ऑलरेडी वन ऑफ द मोस्ट कॉम्प्लेक्स एरियाज फॉर लीगल इंटरवेंशन एंड इट बिकम्स मोर कॉम्प्लेक्स विद वन ऑफ द पार्टीज ऑफ द मैरिज बिलोंग टू एन एरिया बियॉन्ड द बॉर्डर ऑफ इंडिया. सच मैरिजेस देन एंटर इनटू अ मेज वेयर देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ लॉ ऑफ डिफरेंट नेशन. तो कभी भी जब इंडिविजुअल बाहर देश का कोई है उसके साथ जब शादी होती है तो इंडिया का लॉ इनसफिशियंट पड़ जाता है व्हेनेवर मैरिज डिस्प्यूट इंडिया के बॉर्डर के बाहर चली जाती है, इंडिया के ज्यूरिसडिक्शन के बाहर चली जाती है. इंडियन लॉज तो वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होगी, इंडियन लॉ मैरिज लॉ वोंट बी एप्लीकेबल इन जर्मनी और अमेरिका और कैनेडा, वहाँ पे नहीं होगा. सो देर आर सम टिपिकल इशूज दैट अराइज इन एनआरआई मैरिजेस विच आर पॉइंटेड आउट बाय द नेशनल काउंसिल फॉर वुमन आफ्टर कंडक्टिंग रिसर्च ऑन एक्चुअल केसेस. तो नेशनल काउंसिल ऑफ वुमन ने देखा कि क्या क्या प्रॉब्लम्स आते हैं व्हेन इट कम्स टू एनआरआई मैरिजेस. सबसे पहले अबैंडनमेंट ऑफ वुमन बाय हर हस्बैंड आफ्टर बीइंग टेकन टू द फॉरेन कंट्री, क्योंकि उनको विदेशों में लेके जाते हैं एक जगह पे, उनको रखते हैं कि हाँ भाई और काम के लिए वहाँ से निकल जाते हैं, उनको अबैंडन कर देते हैं, छोड़ देते हैं उस लड़की को वहीं पे फॉरेन कंट्री में और वो भाग जाते हैं. तो वो लड़की को बहुत मुश्किल हो जाती है वापस देश जाने के लिए, उसका पासपोर्ट पति के पास होता है, द गर्ल फाइंड्स डिफिकल्ट टू गो बैक टू होम और शादी का भी टैग लग गया है. सो ऐसा अबैंडनमेंट बहुत होता है. Brutal assault, battering and abuse of woman both mentally and physically by the husband and his family members. की हाँ कि जब ऐसी केस थी कि मेरा फ्रेंड था, उसकी सिस्टर की शादी करवा दी गई, वो अमेरिका में सेटल था लड़का, तो सब अमेरिका अमेरिका करके उसकी शादी करवा दी और उस उधर जाने के बाद that husband started to treat her badly. उसने कहा कोई दूसरी लड़की होती तो मुझे और ज़्यादा डाउरी मिलती, या कोई और लड़की होती तो और उससे ज़्यादा खूबसूरत होती. उसके फादर इन लॉ और मदर इन लॉ भी उसको अब्यूज़ करते थे और बहुत डिफ़िकल्ट हुआ घर वालों को अमेरिका में जाके उसको लाना, क्योंकि खर्चा बहुत हो जाता है. इमीजिएटली आप अमेरिका नहीं जा सकते, एक एक टिकट 50,000 60,000 का टिकट होता है, कभी कभी उससे भी महंगा होता है. इट बिकम्स वेरी डिफ़िकल्ट टू गिव हेल्प टू सच वुमन और ऐसे औरतों को बाहर, वहाँ से वो यहाँ कॉन्टैक्ट भी नहीं कर सकते अगर उनके पास कोई मोबाइल या लैंडलाइन या कोई नंबर या फ़ोन नहीं है, तो दे फाइंड इट वेरी डिफ़िकल्ट टू कीप इन टच विद देयर फैमिली मेम्बर्स. तो मारपीट भी होती है, हैरेसमेंट होती है. कैप्चरिंग एंड होल्डिंग ऑफ द वुमन इन द फॉरेन नेशन फॉर द सेक ऑफ यूज सम ऑफ मनी एज डाउरी, जी हाँ डाउरी के लिए भी उनको अब्यूज किया जाता है. गिविंग फॉल्स इंफॉर्मेशन रिलेटिंग टू जॉब सैलरी प्रॉपर्टी टू द फैमिली मेंबर्स ऑफ द वुमन बिफोर मैरिज एंड लेटर कॉलिंग द वुमन इनटू मैरिज, की लड़की को फंसाया जाता है
कि हाँ अमेरिका में मैं बहुत बड़ा ऑफिसर हूँ, बहुत पैसा है, बहुत प्रॉपर्टी है, और फिर वही अमेरिका या कनाडा या फॉरेन में सेटल्ड है लड़का, ऐसा देख के वो शादी करवा देते हैं और लड़की फंस जाती है। हाइडिंग ऑफ द स्टेटस ऑफ प्री एग्जिस्टिंग मैरिज बाय द हस्बैंड, कि हस्बैंड ऑलरेडी मैरिड है वहाँ पे, उसकी ऑलरेडी बीवी है फॉरेन कंट्री में, फिर भी वो दूसरी शादी कर लेता है। हस्बैंड हु हैज ऑब्टेन डिवोर्स फ्रॉम वुमन थ्रू द एक्स पार्टी डिग्री बाय मेकिंग फॉल्स रिप्रेजेंटेशन विदाउट हर नॉलेज इन अदर लीगल सिस्टम्स। देखा, ऐसे एक्स पार्टी डिवोर्स लेके फंसा के लड़कियों को दूसरी शादियां करवा लेते हैं, लड़की को पता भी नहीं चलता कि उसका डिवोर्स हो चुका है। वुमन एनकाउंटरिंग जुडिशियल ऑब्स्टिकल इन इंडियन कोर्ट्स ड्यू टू अनअवेलेबिलिटी ऑफ कोजेंट लेजिस्लेशन इन दिस रिगार्ड। औरतें इंडिया में भी कुछ कर नहीं पाती, वो इधर आती है उनके खिलाफ केस करती है, लेकिन वो जो हस्बैंड है बाहर देश में होता है इसके लिए, उसके खिलाफ भी कोई, हमारी पुलिस तो वहां पे जाके उसको पकड़ के लेके नहीं आ सकती। सिविल डिस्प्यूट है, क्रिमिनल डिस्प्यूट नहीं है। सो उसके लिए कोई लॉ होना चाहिए जिसके बेसिस पे इन एनआरआईज को, ऐसे फ्रॉड एनआरआईज को हम प्रोसिक्यूट कर सके। तो करंटली अगर हम देखेंगे, इन ऑर्डर टू डील विद द फॉरेन डिग्रीज ऑफ मैट्रिमोनियल मैटर्स, देर इज अ नीड ऑफ वेल डेवलप्ड प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ बॉडी दैट हैज द पावर ऑफ रिकग्निशन, रीऑर्गेनाइजेशन एंड सोलमनाइजेशन ऑफ मैरिजेस अलॉन्ग विद चेकिंग द लिजिटिमेसी ऑफ फॉरेन डिग्री ऑफ डिवोर्स। कि अगर कोई डिवोर्सी है तो उसका जो डिवोर्स का जो सर्टिफिकेट है, क्या वो सच है, क्या वो डुप्लीकेट नहीं है। उसके अलावा क्राइटेरियाज भी होने चाहिए कि कैसे आप कब शादी कर सकते हो, और कोई प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ के कोई स्पेसिफिक लॉ भी होना चाहिए जिसके बेसिस पे आप ऐसे मैरिजेस को रिकग्नाइज करें, रीऑर्गेनाइज करें, सोलमनाइज करें। इन इंडिया द रूल्स ऑफ प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ इज आइदर स्कैटर्ड इन डिफरेंट लेजिस्लेशन, दैट इज स्पेसिफिक मैरिज एक्ट, फॉरन मैरिज एक्ट, और हैव बीन इवॉल्व बाय द कोर्ट्स, बट दीज आर नॉट कोजेंट इनफ टू डील विद ऑल सॉर्ट्स ऑफ इश्यूज। की हमारे पास फॉरन मैरिज एक्ट है, स्पेशल मैरिज एक्ट है, लेकिन प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ के जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उसको वो सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे, स्पेसिफिकली एनआरआई मैरिजेस के, ठीक है, क्योंकि वो इंग्लिश रूल ऑफ प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ के बेस पे डिपेंड है, हमारे पास वो लॉज नहीं है। ऑल्दो द कोर्ट्स इन इंडिया हैव रिपीटेडली अपील टू द लेजिस्लेचर फॉर एनेक्टिंग अ लॉ दैट सीक्स टू प्रिवेंट द इनजस्टिसेस दैट आर कॉज्ड टू द इंडियन वाइव्स ऑफ दोज एनआरआईज हु ऑब्टेन एक्स पार्टी डिग्री ऑफ डिवोर्स विदाउट द नॉलेज ऑफ देयर वाइव्स फ्रॉम कोर्ट्स ऑफ फॉरेन जुरिसडिक्शन। की शादी कर लेते हैं, अब्रॉड चले जाते हैं, लड़के यही छोड़ देते हैं, अबैंडन कर देते हैं, और वहाँ पे एक्स पार्टी डिग्री डिवोर्स भी ले लेते हैं। और वो औरतों को पता भी नहीं चलता कि हमारा डिवोर्स हो चुका है। कई बार औरतें प्रेग्नेंट हो जाती हैं, यहीं पे बच्चा होता है, डिवोर्स भी हो जाता है, तो उनकी जिंदगियां बर्बाद हो जाती है। तो देर इज ऑल्सो नीड फॉर सच अ प्रोविजन इन दैट एनेक्टेड लॉ दैट गिवन गिव्स रिकग्निशन एंड सोलमनाइजेशन ऑफ फॉरेन मैरिजेस हियर इन इंडिया। इन द केस ऑफ वाई नरसिम्हा राव वर्सेज वाई वेंकट लक्ष्मी, the supreme court held that the jurisdiction assumed as well as the grounds of decision made by the foreign courts should be in consonance with the matrimonial laws under which the parties are married, just like the european nations did under the brussels II framework on regulation of recognition of foreign orders. india should also enter into bilateral or multilateral agreements with other nations. to jaise european nations ne kaise brussels II framework bana rakha hai for recognizing foreign marriages, इंडिया ने भी बाकी के देशों के साथ बायलैटरल एग्रीमेंट्स या मल्टीलैटरल एग्रीमेंट साइन करने चाहिए जिसके बेसिस पे मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स को वो सॉर्ट आउट कर सके, मैट्रिमोनियल डिक्रीज, ऑर्डर्स, जजमेंट्स को वो रिकग्नाइज कर सके जो फॉरेन ज्यूरिसडिक्शन में दिया गया है। इंडिया का जो फॉरेन मैरिज एक्ट है 1969 का, इन ऑर्डर टू फुलफिल द अश्योरेंस ऑफ अ लॉ दैट विल डील विद मैरिजेस इन विच वन ऑफ द पार्टी इज अ फॉरेनर, द पार्लियामेंट केम अप विद द फॉरेन मैरिज एक्ट इन 1969 which contain provisions for marriage of Indians who are residing outside the territories of India or one of the parties to the marriage is a foreigner. ठीक है, ये लॉ पास किया गया, लेकिन तो ये जो फॉरेन मैरिज एक्ट 1892 से काफी प्रोविजंस बोरो किए गए ब्रिटेन का एंड द मैरिज एक्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया। तो ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया से काफी सारे प्रोविजंस हमने लिए। ऑल्दो द फॉरेन मैरिज एक्ट वॉज एन इम्प्रूवमेंट इन दिस रिगार्ड बट इट डजंट कंटेन एनी प्रोविजन विच एक्सप्लिसिटली डील विद डिवोर्स, nullity of marriage and other matrimonial reliefs. Also, it has certain loopholes that are critically analyzed. कौन से loopholes? देखिए, divorce को recognize नहीं करता, nullity of marriage को नहीं करता, matrimonial relief नहीं, कोई compensation नहीं है, कोई maintenance नहीं है, और काफी loopholes हैं, जैसे not overriding. The provisions of these are additional provisions and do not have any overriding effect over the existing laws, which means that it is dependent upon the discretion of the person who is marrying a foreigner or is marrying in a foreign nation to decide whether they want their marriage to be solemnized under this act or not. तो ये binding नहीं है, जो शादी करने वाला है foreign में जाके या foreigner से, वो उसके ऊपर depend करता है कि वो foreign marriage act के अंतर्गत उस marriage को register करवाना चाहता है कि नहीं, तो discretionary है। उसके बाद
इनकम्प्लीट एक्ट है. द एक्ट कैन बी सेड टू बी इनकम्प्लीट एक्ट एज इट डील्स विद ओनली थ्री फैक्टर्स रिलेटिंग टू फॉरेन मैरिज, दैट इज सोलमनाइजेशन, प्रोसेस ऑफ सोलमनाइजेशन एंड रजिस्ट्रेशन. दैट्स इट. डिवोर्स, नलिटी ऑफ मैरिज, मैरिज मैट्रिमोनियल रिलीफ के बारे में बिल्कुल बात नहीं करता. अपार्ट फ्रॉम दिस थ्री देर इज नो प्रोविजन डीलिंग विद इशू ऑफ डिवोर्स, नलिटी ऑफ मैरिज, मेंटेनेंस, सिटीजनशिप ऑफ चाइल्ड बॉर्न आउट ऑफ सच मैरिज. इसके बारे में ये एक्ट बिल्कुल साइलेंट है. देयर इज इनएडिक्वेट प्रोविजन फॉर पेनल्टी. ओके, पेनल्टी भी नहीं. अगर कोई ऐसा फ्रॉड करता है तो उसके लिए पेनल्टी भी नहीं है. बाय वर्चू ऑफ सेक्शन 19, 20, 21 ऑफ द एक्ट, इट इज एविडेंट दैट द पनिशमेंट्स एंड पेनल्टीज प्रिस्क्राइब्ड अंडर द एक्ट अप्लाइज ओनली टू द इंडियन पार्टी ऑफ सच फॉरेन मैरिजेस. And this has a tendency of limiting the scope of this act, as in the case like that of desertion, where one of the party files a suit for desertion and the other challenges the said suit on the ground of marriage not to be subjected to Indian laws, the anomaly will be created by virtue of Hindu Marriage Act being only applicable when both the parties are Hindu. So in such cases, the foreign party will easily evade the punishment and only the Indian party will be subjected to the penal provisions of this act. So agar aap dekhen, हिंदू मैरिज एक्ट तभी एप्लीकेबल होगा, उसके अंदर की पेनल्टी तभी एप्लीकेबल होगी जब दोनों पार्टीज हिंदू है. अगर किसी फॉरेनर से आप शादी करते हो, वो किसी भी रिलीजन का हो सकता है, क्रिश्चियन हो सकता है, जू हो सकता है, अरब हो सकता है, इस्लाम, शिया, सुन्नी, कुछ भी हो सकता है, और आप हिंदू है तो आपको आपके ऊपर ही हिंदू मैरिज एक्ट एप्लीकेबल होगा, दूसरे पार्टी पर नहीं होगा. और फॉरन मैरिज एक्ट के बारे में तो उसके अंदर तो पेनल्टी मैंशन नहीं की गई है. डेजर्शन की या किसी भी तरीके का फ्रॉड होता है मैरिज में, उसके बारे में कुछ मैंशन ही नहीं किया गया है. Use of may in section 4 and 17 of the act. The use of word may in section 4 and 9, 17 make this act an enabling legislation. This act does not contain provision that makes solemnization and registration of marriage a compulsion. So compulsory nahi hai. Aapko foreign marriage act ke andar shaadi register karwani hai ya solemnize karwani hai ki nahi karwani, ye pura ka pura voluntary basis pe mandatory nahi hai. In order to make it a compulsion, the act should have contained the word shall or must in the place of may. तो ये may करने की वजह से इसका जो validity है, effectiveness है, वो बहुत कम है. Suggestions? तो क्या किया जा सकता है NRI marriages को sort out करने के लिए? तो in India, the laws that can deal with the issues arising in NRI marriages are scattered in different legislations, which makes amendment in so many legislations a difficult and time-consuming task. Therefore, it is proposed that there should be a single legislation dealing with all the issues arising of NRI marriages. So, क्या-क्या कर सकते हैं NRI marriages के ऊपर? एक ही law बना दीजिए, so जो सारे problems sort out कर देगा. So, उसमें क्या-क्या होना चाहिए? It should make the registration of NRI compulsory. ठीक है, ये voluntary नहीं होना चाहिए. NRI marriages has to be made compulsory under this new law. The NRI party should be required to compulsorily file an affidavit stating that he is not already married or divorced. शादी से पहले उसने एक एफिडेविट सबमिट करना चाहिए, ओके, कंपल्सरीली, ठीक है, कोर्ट में, कि भाई मैं मैरिड नहीं हूं या मैं डिवोर्स्ड हूं, और वो जो भी डिग्री होगी उसके डिवोर्स की वो वैलिड होनी चाहिए. देयर मस्ट ऑल्सो बी एन अमेंडमेंट इन द इंडियन पासपोर्ट एक्ट टू प्रोवाइड अ सेपरेट पेज इन द पासपोर्ट कंटेनिंग डिटेल्स रिगार्डिंग द मैरिटल स्टेटस, फोटोग्राफ्स ऑफ द स्पाउस एक्सेट्रा. कि पासपोर्ट में भी आपका मैरिटल स्टेटस के बारे में बताना चाहिए और आपके स्पाउस का फोटो भी दिखना चाहिए पासपोर्ट पे, ताकि आपका पासपोर्ट देखे पता चल सके कि आप मैरिड हो कि नहीं, और आप मैरिड हो तो किस किसके साथ मैरिड हो, उसका भी फोटो दिखना चाहिए ताकि क्लैरिटी रहे, ट्रांसपेरेंसी रहे. द प्रपोज लॉ शुड ऑल्सो प्रोवाइड दैट द मैरिज बिटवीन एन इंडियन एंड एन NRI विल ओनली बी लेजिटिमेट विद इन इंडिया इफ द मैरिज टेक्स प्लेस अंडर दिस एक्ट. ठीक है, तो भाई अगर शादी होती है तो वो इंडिया का ही लॉ उसके ऊपर अप्लाई होगा, उसकी लिजिटिमेसी और उसका एनफोर्समेंट इंडिया में ही होगा, बाकी किसी दूसरे देश में नहीं. ठीक है, तो इस तरीके से आप काफी सारे चेंजेस ला सकते हो. सो इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट द वाइफ फ्रॉम एक्स पार्टी डिग्री दैट इज यूजुअली ऑब्टेन्ड बाय द NRI हस्बैंड इन केस ऑफ फॉरेन मैरिजेस, द प्रपोज लॉ शुड स्पेसिफिकली स्टेट दैट सच एक्स पार्टी डिग्री दैट इज ऑब्टेन्ड विदाउट द नॉलेज और कंसेंट ऑफ द वाइफ शैल नॉट बी एनफोर्सेबल. इंडिया में वो डिग्री एनफोर्सेबल नहीं होगी. ये फॉरेन चले जाते हैं, वहीं पे डिवोर्स ले लेते हैं, लड़की इंडिया में रहती है, उसको पता भी नहीं चलता है, शी डजंट हैव एनी नॉलेज, और वो उसको पता भी चल गया शी इज नॉट गिविंग कंसेंट टू डिवोर्स, फिर भी वो एक्स पार्टी डिवोर्स, क्योंकि वो जा नहीं सकती यूएसए में केस लड़ने के लिए, डिवोर्स के लिए कितना खर्चा करेगी, पैसा नहीं होता किसी के पास अब कि भाई वो लाखों पैसा खर्चा कर दे सिर्फ, और वो भी जाके लड़ने के लिए कि मुझे डिवोर्स नहीं चाहिए, और वो एक्स पार्टी डिग्री ले लेते हैं डिवोर्स की, दैट शुड बी कंसिडर्ड टू बी इनवैलिड इन इंडिया, नॉट एनफोर्सेबल. The proposed law should also provide the adoption and child custody of child born out of such NRI marriages. कि बच्चे की adoption, बच्चे की custody किसके पास होगी, ये भी mention करना चाहिए.
देयर शुड बी रिकॉग्निशन ऑफ द प्रॉपर्टी ऑफ द मैरिड कपल एज जॉइंट प्रॉपर्टी, की जो भी प्रॉपर्टी होगी उस एनआरआई के बीच में और वो जो दूसरा स्पाउस है जो इंडियन है ओके उनके बीच में यू नो देयर हैज टू बी अ प्रॉपर वो प्रॉपर्टी जॉइंट प्रॉपर्टी होगी बाय लॉ एंड इट शुड बी डिवाइडेड बिटवीन बोथ ऑफ देम इन अकॉर्डेंस विद द प्रोविजंस ऑफ लॉ एंड नॉट अकॉर्डिंग टू द विम्स एंड फैंसीज ऑफ द फॉरेन कोर्ट्स. तो फॉरेन कोर्ट्स नहीं डिसाइड करेंगे प्रॉपर्टी के बारे में, इंडियन कोर्ट्स इंडियन लॉज डिसाइड करेंगे. The proposed law should also provide for bilateral cooperation between the Indian government and the overseas authority with regard to the aggrieved woman abroad. Cooperation होना चाहिए देशों के बीच में कि देखिए at the end of the day जो Indian लड़कियां हैं शादी के बाद जिनके साथ धोखा हुआ है उनको आपने protect करना जरूरी है. For that protection you need to have discussions with the foreign government. Correct? Foreign government के साथ आप जब discussion करोगे तभी जाके आप उनको कुछ protect कर पाओगे. Right? सो नेचुरली वेन यू टॉक अबाउट सच लॉ, जहाँ पे अगर आप देखोगे इस लॉ के अंदर कितने सारे प्रोविजन्स हैं, ओके दे आर टॉकिंग अबाउट सो मेनी डिफरेंट प्रोविजन्स ओवर हियर, जहाँ पे आपने चाइल्ड कस्टडी, चाइल्ड मेंटेनेंस, वाइफ मेंटेनेंस, डिवोर्स की डिक्रीज, उसके अलावा आप यू नो इसके बारे में बात कर रहे हो कि फॉरेन ज्यूरिसडिक्शन अप्लाई होगा नहीं होगा, बायलैटरल रिलेशंस के बारे में बात कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रख के आपको लॉ बनाना ज़रूरी है. इसी से आप देख सकते हो कि जो फ्रॉड जो होंगे इंडिया में कम हो जाए, क्योंकि इंडिया में ऐसा कोई कायदा ही नहीं है जो जो कोई लड़की या लड़का किसी एनआरआई के साथ शादी करने के बाद अगर कुछ फ्रॉड होता है, मतलब जैसे नमस्ते लंदन में आपने देखा होगा कि कैथरीना कैफ के साथ शादी होने के बाद वो इंग्लैंड में चली जाती है और वहाँ पर वो बोलती कि मैं तुम मैरिड ही नहीं हूँ और वो कोई दूसरी शादी करने निकलती क्योंकि मैरिज रजिस्टर ही नहीं होता इंडिया में ना ही इंग्लैंड में. दैट काइंड ऑफ फ्रॉड कैन हैपन इन रियल लाइफ एंड वो मूवी था वो हीरो था अक्षय कुमार वो बात अलग है, रियल लाइफ में इट इज वेरी डिस्टर्बिंग. सो कंक्लूड करते हैं तो थिंक ऑफ यूनिफॉर्म प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ रूल्स इज लाइक अ ड्रीम विच विल नॉट कम ट्रू एंड देयरफॉर देयर इज अ नीड टू रिसोर्ट टू मोर फिजिबल ऑप्शंस सच एज बायलैटरल एग्रीमेंट्स बिटवीन नेशंस ऑन इश्यूज अराइजिंग ऑफ मैट्रिमोनी लाइक ब्रिटेन हैज डन. रिजॉल्व द इशू ऑफ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ लॉज इन मैट्रिमोनी, द ब्रिटिश पार्लियामेंट केम अप विद द फॉरेन जजमेंट रेसिप्रोकल एनफोर्समेंट एक्ट 1933. Section 1 of the said act talks about bilateral agreements between nations for the recognition of foreign marriages. Also, as already been discussed about the complexities that the Indian courts have to face in the absence of a cogent legislation with regard to NRI marriages, there is an urgent need to make a separate legislation which can take care of NRI marriages. जैसे ब्रिटेन ने कर रखा है फॉरेन जजमेंट रेसिप्रोकल एनफोर्समेंट एक्ट 1933, उसी तरीके को इंडिया को भी ऐसा अलग से लॉ होना, इंडिया के पास भी ऐसा अलग से लॉ होना चाहिए जिससे कि जो मैरिज डिस्प्यूट्स होते हैं व्हेन इट कम्स टू प्राइवेट इंटरनेशनल उसको हम सॉर्ट आउट कर सके. सो दैट वाज द टॉपिक विद रिगार्ड्स टू फैमिली लॉ विद रिगार्ड्स टू प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ.